आओ फारिस के अंदर उस घर को देखो देखो जिस घर में एक बच्चा पैदा हुआ बच्चे का नाम माबा रखा गया माबा को बाप ने अपने घर के अंदर बेटी की तरह रखा इतनी हिफाजत की उंगली से पकड़कर मजूसी के उस जरतश्त के मजहब के माबद इबाद खाने में ले जाता आग जलाता उसकी पूजा और इबादत की जाती और बाप को कहा जाता लकड़ियां हाथों से बाप के लिए लकड़ियां लाता बाप को देखता कि वो उस इबादत खाने में आग रोशन कर रहा है दिन रात ये आग जलती रहती थी इसकी इबादत होती रहती थी एक दिन उस बाप ने एक शख्स को देखा जो एक किनारे पर एक दरख्त के नीचे इबादत कर रहा है नजर पड़ते ही मुतासर हुआ करीब गया पूछा उसने कहा मैं नसरानी हूं ई साल सलात का मजहब मानता हूं मैं अपने रब की इबादत कर रहा हूं इस लड़के को यह तरीका अच्छा लगा दिल में बैठा कि हमारे उस तरीके से ये तो बेहतर है मुझे भी कुछ सिखाओ ये दीन वो दीन थोड़ा सा बताया गया उस राहिब से रोजाना मुलाकात शुरू हुई एक जिंदगी का एक नया सफर शुरू होने वाला है अब मगर उसकी तलाश के लिए कदम उठाने की जरूरत थी कदम उठा मेरे अल्लाह ने हिदायत के रास्ते खोल दिए वो बुजुर्ग राहिब जब मरने लगा उसने कहा अब इस खत्ते में मेरे सिवा और कोई इस हक मजहब पर कोई भी नहीं है तुम यहां से ये अस्फहान है खुरासान आज ईरान का शहर है अस्फहान से सफ़र करो मूसिल जाओ मूसिल इराक में है उसके इंतकाल के बाद माबा वहां से चला मूसल पहुंचा राहिब का पता मालूम था उसके पास गया जिंदगी गुजारी वो भी मरा उसने कहा यहां से नसीबेन चले जाओ नसीबन माबा पहुंचा राहिब से मुलाकात हुई उसके पास उसकी खिदमत में रहा वो मरने लगा बूढ़ा उसने कहा अब मेरे बाद इस खत्ते में कोई और नहीं जाओ अमूरिया चले जाओ अमूरिया पहुंचा वहां राहब से मुलाकात हुई जिंदगी गुजरी वो मरने लगा उसने कहा अब हमारा मजहब और हमारी किताब नहीं रही अब उस पैगंबर के आने का वक्त आ चुका है जिसकी बशारत हमारे पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम ने हमें दी हमारी किताबों में मौजूद है अब कहीं ना ढूंढो ऐसे खित्ते की तलाश में निकलो जहां दो पहाड़ हैं उन पहाड़ों के बीच में खजूरों के बागात और ऐसे शख्सियत को ढूंढो जो सदके को कबूल ना करता हो हाँ हदिए को कबूल करता हो और उसके दोनों शानों के दरमियान में नबूवत की मोहर होगी या अल्लाह अब जरा तस्वुर तो कीजिए सफर कहां से शुरू हुआ से मूसल इराक नसीबे उसने पूछा ऐसा खित्ता कौन सा है बताया गया कि यह खित्ता तो सरजमीन अरब में मदीना यसरप के नाम से मशहूर है काफिले में शामिल हुआ जो मदीना की तरफ जा रहा था वादी उमलकोरा में पहुंचकर जालिमों ने गुलाम बना के मंडी में बेच दिया ये जिंदगी बड़े सख्त इम्तिहान लेती है कामयाब वो होता है जो गुजरता जाए तवक्कुल करके गुलाम बना के बेचा गया और एक मर्तबा नहीं उस आका ने मंडी में बेचा उसने खरीद के मंडी में बेचा दस मर्तबा बिके जैसे किसी जानवर को आप बेचते हैं दस मरतबा मंडियों में बिकते रहे आखिर मदीना मुनवरा पहुंचे ये देखा यही खित्ता है चले गुलामी की जिंदगी है तो क्या हुआ मुझे जो मंजिल तलाश करनी थी वहां पहुंचाया हूं आका के खजूर के दरख्त पे चढ़े हुए बाग में उस यहूदी के चच्चात ने आके खबर दी बनू कैला हलाक हो जाए बर्बाद हो जाए तो सारे लोग उधर कुबा के अंदर एक आदमी के पास इकट्ठे हैं जो आदमी कहता है मैं अल्लाह का भेजा हुआ आखिरी पैगंबर हूं ये बदवा कर रहा है उनके लिए जो वहां इकट्ठे हैं आका सुन के कहता है कि होगा कोई मंजिल की तलाश में निकलने वाला गुलाम है दरख्त के ऊपर चढ़े हुए अल्फाज सुन के नीचे उतरा और कहता है आका जान आपके भाई ने क्या बात की उसने जोरदार थप्पड़ मारा तुम्हें क्या काम अपना काम करो सारा दिन काम किया शाम के वक्त कुबा में पहुंचे इमामबिया सल्ला से पहली मुलाकात हुई और इस मुलाकात के अंदर खजूर पेश की ये लीजिए मेरे पास कुछ सदके की खजूर है आप सलाम ने मुस्करा के फरमाया हम सदका कबूल नहीं करते वापस गए अगले दिन फिर आए ये खजूर लीजिए हदीये की है सलाम ने कबूल की बरकत की दुआ दी हाँ हम हदिया कबूल करते हैं दो निशानियां सामने आ गई अब झांक यूं देखने लगे हुजूर समझ गए फरमाया क्या देखना चाहते हो का बस दो निशानियां तो समझ गया हूं इन दो शानों के बीच में मैं एक निशानी देखना चाहता हूं आपने कपड़ा मुबारक हटाया वहां कबूतरी के अंडे जितनी मोहर नबूवत थी उस पर बोसा दिया अब मैं अल्ला इलाह वा अन्न रसूल। नाम क्या है? क्या है माबा है किस मजहब से ताल्लुक रखते हो का जरतश से था मजूसी था अब नसरानी था अब मुसलमान हो चुका हूं आपने फरमाया तुम्हारा नाम अब माबा नहीं है सलमान है जिसे आज आप कहते हैं सलमान फारसी रजून